हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं साउंड्स ऑफ एनिमल्स। कौन सा एनिमल कैसे आवाज करता है, कैसे साउंड करता है, एनिमल की उस साउंड को क्या कहते हैं, वो डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या है, कैट। कैट की साउंड हम सबको पता है, कैट कैसे साउंड करती है, म्याऊ, MEOW, म्याऊ। सेकेंड है डॉग, DOG, डॉग। डॉग कैसे साउंड करता है, बाक, भौंकता है ना, उसको क्या बोलते हैं, बाक। नेक्स्ट है हॉर्स, HORSE, हॉर्स। हॉर्स की साउंड क्या है, नी, NEIGH, ये क्या है, हॉर्स की साउंड। उसके बाद है काउ। काउ की साउंड क्या है, मू, MOO, मू। उसके बाद है पिग। जो पिग है वो कैसे साउंड करता है, इंक, OINK, या फिर ग्रंट, GRUNT, ग्रंट। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। आगे है गॉट, GOAT, गॉट। गॉट कैसे साउंड करती है, ब्लीट, BLEAT, ब्लीट। उसके बाद है डंकी, DONKEY, डंकी। वो कैसे साउंड करता है, ब्रे, BRAY, ब्रे। स्टूडेंट नेक्स्ट है हमारा माउस। माउस की साउंड कौन सी होती है, स्क्वीक, SQUEAK, स्क्वीक। उसके बाद है फ्रॉग, FROG, फ्रॉग। फ्रॉग कैसे साउंड करता है, क्रूक, CROAK, क्रूक। उसके बाद हमारा कौन सा एनिमल है, स्नेक, SNAKE, स्नेक। स्नेक की साउंड कौन सी होती है, हिस, HISS, हिस। नेक्स्ट है बी, BEE, बी कैसे साउंड करती है, बज, BUZZ, बज। नेक्स्ट हमारी साउंड किसकी है, लायन की, LION, लायन। लायन क्या करता है, रॉर, गरजता है, ठीक है। उसके बाद है टाइगर, TIGER, टाइगर। टाइगर क्या साउंड करता है, ग्रॉल, GROWL, ग्रॉल। उसके बाद है एलिफेंट, ELEPHANT, एलिफेंट। एलिफेंट कैसे साउंड करता है, ट्रम्प्ट, TRUMPET, ट्रम्प्ट। उसके बाद 15th है हमारा लास्ट बट नॉट द लीस्ट, चिकन, CHICKEN, चिकन। चिकन कैसे साउंड करता है, क्रिप, CHIRP, क्रिप। तो स्टूडेंट्स ये थे आपके 15 साउंड्स, 15 एनिमल्स की 15 साउंड्स। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबाएं और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।